सुमियोशी, जाबाज लोग अपनी किस्मत खुद लिखा करते हैं मेहनत की कलम से अपनी मंजिल हासिल करने के लिए, पर चाहे इसके लिए उन्हें कोई भी रास्ता क्यों ना अपनाना पड़े, लेकिन तुम वापस एक ही जगह पर लौटोगे। ऐसा लगता है तुम मुझे कोई बहुत ही खास इंसान मान बैठे हो, लेकिन तुम गलत हो। मैं ऐसा कुछ नहीं बचा सका जो मेरे लिए खास था, और मैं पूरा जीवन वो ना कर सका जो मुझे करना चाहिए था। मेरे जीवन का दूसरा नाम नाकामी है।